बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो वाल्टन रोड अपग्रेडेशन के सिलसिले में है और आज की वीडियो में हम बहुत ही ज़्यादा डीपली जानेंगे कि वाल्टन रोड के ऊपर कितना काम हो चुका है, कौन सा काम हो रहा है और कितना काम रहता है। आज मैं 3 स्टॉप कवर करूँगा, मेजर मोहम्मद इसाक शहीद फ्लाईओवर, राबिया बसरी कॉलेज और इसके साथ साथ डॉल्फिन पुलिस हेडक्वार्टर। इसमें मैं मुकम्मल डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। आज तारीख़ है 22 मार्च 2025 और सुबह का वक्त है, तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। सबसे पहले हम जानेंगे मेजर मोहम्मद इसाक शहीद फ्लाईओवर के ऊपर जो ग्रिल बन रही है। इस हवाले से ये जो ग्रिल आप सामने देख रहे हैं, राबिया बसरी कॉलेज की तरफ से इसका बनना शुरू हुई है एक साइड पे और फिर यहाँ पर ये फ्लाईओवर कर्व कर रहा है, यहाँ तक ये मुकम्मल हो चुकी है। और सेम एज इट इसकी जो दूसरी साइड है वहाँ पर भी ये काम शुरू होगा, वो आगे चलकर मैं आपको दिखा देता हूँ। लेकिन यहाँ पर ये देखें, ये जो आपको छोटे छोटे बोर्ड नज़र आ रहे हैं, इसके ऊपर वो फ्रेम लगा दिया गया है। इसके ऊपर अभी मज़ीद ग्रिल का काम होगा और ये जहाँ से ये फ्लाईओवर स्टार्ट हुआ है और जहाँ पर ये ख़त्म होगा डिफेंस के अंदर जाकर, वहाँ तक ये काम होगा। और यहाँ पर डिफेंस के अंदर भी ये मुख्तलिफ़ किस्म का डिज़ाइन यहाँ पर अंदर वाली जानिब बनाया गया है डिफेंस के अंदर। यहाँ की जो अपडेट है वो ये थी। अब ये दूसरी चीज़, इस फ्लाईओवर के नीचे वाक़ ये देख सकते हैं आपके वाक़ यहाँ पर मुकम्मल कर लिया गया है मेजर मोहम्मद इसाक शहीद फ्लाईओवर के नीचे। अब इसके ऊपर सिर्फ टफ टाइल्स का काम इसके ऊपर होने वाला है। ये 2 अपडेट आपको मैंने मेजर मोहम्मद इसाक शहीद फ्लाईओवर के हवाले से दे दी है। अब तीसरी जो अपडेट है, यहाँ पर ये जो होल बने हुए हैं, पाइप्स डाले गए थे ब्लैक कलर के, वहाँ पर भी ये इसके ऊपर स्लैब्स वगैरह या फिर ढक्कन वगैरह यहाँ पर रखे जाने हैं। तीसरी अपडेट यहाँ पर ये जो आप एरिया देख रहे हैं, यहाँ पर अभी घास वगैरह यहाँ पर लगेगी और फूल पौधे भी यहाँ पर अभी लगने वाले हैं। ये तो यहाँ की अपडेट आपको बताइए। आज हमने डीपली सब चीज़ जाननी है। यू टर्न की यहाँ पर बात करें फ्लाईओवर के नीचे, तो यहाँ पर पेंट का काम होने वाला है। ये यहाँ पे यू टर्न के पास देखें पेंट का काम। आगे फिर आपको मज़ीद और दिखाता हूँ कि कितना काम अभी वाल्टन रोड प्रोजेक्ट पे हो रहा है। आज की वीडियो में आपको बहुत ही ज़्यादा डीपली दिखाऊँगा स्टॉप टू स्टॉप। फ्लाईओवर के नीचे यहाँ पर ग्रीन एरिया देख लें, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत व्यू यहाँ पर नज़र आ रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है यहाँ पर। बस यहाँ पर ये घास लगने वाली है क्योंकि सेंटर में काफ़ी ज़्यादा घास लगाई गई है, जबकि साइटों पे बहुत बड़ा गैप आ रहा है। तो यहाँ पर तो ये मैंने आपको अपडेट आपके साथ मैंने शेयर कर दी। और सामने जो प्लाट देख रहे हैं वहाँ पर भी ग्रीन बेल्ट का काम होगा, जहाँ पर ये बड़े बड़े एडवर्टाइजमेंट के जो बोर्ड साइन बोर्ड लगे हुए हैं वहाँ पर भी ग्रीन बेल्ट एरिया बनेगा। तो यहाँ की जो अपडेट है वो ये है। ज़रा मज़ीद और यहाँ पर जानते हैं, फिर उसके बाद राबिया बसरी कॉलेज की तरफ चलते हैं हम। यहाँ पर भी ये देखें, डिफेंस के अंदर से जो गाड़ियाँ मेन रोड के ऊपर आ रही है, यहाँ पर जो फ्लाईओवर के साथ जो डिवाइडर बना हुआ है दोनों जानिब, यहाँ पर भी पेंट का काम होने वाला है। और ये आप यहाँ पर देख सकते हैं जो जो काम होगा वो आज मैं आपको दिखाऊंगा। और ये वाल्टन रोड पे जितने भी स्टॉप्स हैं उन सब की डिटेल वीडियो, काफ़ी डीपली वीडियो जो है ना, वो हम यहाँ पे चीज़ें बताऊंगा आपको, स्टॉप टू स्टॉप की किस जगह पर कितना काम हुआ, कितना रहता है। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं फ्लाईओवर के पास यहाँ पर पेंट का सिर्फ येलो पट्टी की है, येलो कलर किया हुआ, बाकी जो ब्लैक कलर का वो यहाँ पर होने वाला है। और अंदर वाली साइड भी आप देख लें, उसके बाद फिर मैं आगे चलता हूँ। आए फिर मेरे साथ। यहाँ तक तो अपडेट ये थी फ्लाईओवर के नीचे। आगे चलते हैं, आगे मज़ीद हम जानते हैं। अब ये जो मेरा रुख हो गया, ये राबिया बसरी कॉलेज वाली साइड पर हो गया। यहाँ पर ये बड़ा खूबसूरत सा डिज़ाइन यहाँ पर दिया हुआ है मेजर मोहम्मद इसाक शहीद फ्लाईओवर वाली जगह के ऊपर। यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि यहाँ पर तो एक तो पेंट का काम होने वाला है और दूसरा यहाँ पर अभी लाइट पोल्स भी लगने वाली है जो अभी तक लगी नहीं है, बल्कि यहाँ पर काम हो रहा है। दोनों जानिब ये डिवाइडर जो आप देख सकते हैं, यहाँ पर पेंट का काम दोनों जानिब होने वाला है। और इसके साथ साथ यहाँ पर जो लाइट पोल्स है वो भी यहाँ पर लगने वाले हैं। अभी वहाँ पे कंक्रीट फिलिंग इसकी हो रही है, उसके लिए लाइट पोल्स के लिए। फिर उसके बाद यहाँ पर जो वायरिंग का काम है वो होगा। अच्छा, यहाँ पर ये देख लें, एक तरफ तो मैंने आपको ग्रिल दिखा दी मेजर मोहम्मद इसाक शहीद फ्लाईओवर की,
जबकि दूसरी जानिब जो आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पर भी अभी वो फ्रेम लगाया गया है और इंशाल्लाह जैसे वो आपको ग्रिल नज़र आ रही है, ये इस तरफ भी आपको ये ग्रिल नज़र आएगी, यानी इस फ्लाईओवर के दोनों जानिब ग्रिल लगेगी। अच्छा, जो DH के अंदर जो ये ग्रिल लग रही है फ्लाईओवर के ऊपर, एक तो आपको नज़र आ रही है, अब सेम ऐसी ही ग्रिल दूसरी जानिब भी लगेगी। तो यहाँ की फ्लाईओवर के हवाले से तो अपडेट ये थी। आगे चलते हैं। राबिया बसरी कॉलेज के पास मैं खड़ा हूँ, पैकेजेस मॉल वाली साइड पर मेरा रुख है। ये जो बीच वाला ये गैप आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये डिवाइडर दोनों जानिब है। इसके हवाले से बताता चलूँ कि इसके दोनों जानिब जो डिवाइडर बने हुए हैं, इसके ऊपर पेंट का काम होने वाला है। दूसरा चीज़, इसके जो सेंटर में यहाँ पर फिलिंग हो चुकी है, अब इसके बाद यहाँ पर टफ टाइल्स का काम होगा। 2 नंबर 3, यहाँ पर जो लाइट पोल्स लगने हैं इसके सेंटर में, उसके ऊपर भी वायरिंग का काम यहाँ पर मुकम्मल हो चुका है। अब यहाँ से राबिया बसरी कॉलेज के सामने जो पार्किंग के लिए, बाइक प्लस कार पार्किंग के लिए जो सर्विस रोड के ऊपर जो स्पेस बनाई जा रही है, उसके ऊपर ये टफ टाइल्स का काम शुरू हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और फिर यहाँ से मज़ीद आगे जाते हुए डॉल्फिन पुलिस हेडक्वार्टर की जानिब यहाँ पर ये रेत डाली गई है और उसको जहाँ पर जितने भी लेबर मज़दूर वगैरह, इसको यहाँ पर रेत की एक लेयर बनाई जा रही है और ये सामने आप देख सकते हैं। और ये पूरी एक बहुत बड़ी लंबी लाइन टफ टाइल्स की बनी हुई है डॉल्फिन पुलिस हेडक्वार्टर तक। तो यहाँ की जो अपडेट है वो ये है। अब यहाँ पर मैं आ गया हूँ, आगे थोड़ा सा मज़ीद और आ गया हूँ। राबिया बसरी कॉलेज का जो दूसरा गेट है वहाँ पर भी ये देख लें, यहाँ पर भी वो फिलिंग हो चुकी है, यहाँ पर भी पेंट का काम होने वाला है और वायरिंग का काम लाइट पोल्स के हवाले से यहाँ पर भी हो चुका है। अब ये जो पुराना थाना होता था राबिया बसरी कॉलेज के पास, उसकी बिल्डिंग के पास मैं यहाँ पर खड़ा हूँ। यहाँ पर डिवाइडर दोनों जानिब बन चुके हैं। जो सर्विस रोड है, जो राबिया बसरी कॉलेज की जो दीवार है, उसके साथ ये डिवाइडर बन चुके हैं। अब यहाँ पर भी टफ टाइल्स का काम होने वाला है और यहाँ पर जो डिवाइडर बनाए गए हैं उस पे भी जाके पेंट का काम अभी होगा इस जगह के ऊपर। यहाँ पर आप देख लें, ये जो थाना है उसके पास ये ब्लॉक्स वगैरह रखे गए हैं। अब यहाँ से आगे की जानिब जाते जा रहे हैं सर्विस रोड वाली साइड पे, जहाँ पर टफ टाइल्स लगनी है। तो यहाँ पर ये ब्लॉक्स रखे गए हैं और ये अब लगाते जा रहे हैं। मज़दूर यहाँ पर काम कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा है। ये इस वक्त मैं जो न्यू बिल्डिंग है थाने की, उसके बिल्कुल नज़दीक मैं खड़ा हूँ। अब यहाँ पर भी आप देख लें कि यहाँ पर ये अभी ये काम यहाँ पर हुआ, अभी ये गीला है, तो यहाँ पर ये फिलिंग हो गई है। अब यहाँ पर भी कंक्रीट फिलिंग का और टफ टाइल्स लगनी है। और यहाँ पर भी यार डॉल्फिन पुलिस हेडक्वार्टर के पास देख लें, यहाँ से अब कंक्रीट फिलिंग आगे डॉल्फिन पुलिस हेडक्वार्टर के पास होनी है। डिवाइडर के हवाले से बात करूँ तो यहाँ पर पेंट का काम भी होने वाला है और इसके साथ यहाँ पर लाइट पोल्स के लिए जो नीचे जो बेस बनाते हैं उसके लिए ये देखिए स्टील वर्क यहाँ पे हुआ, इसकी फिलिंग की जा रही है। फिर उसके बाद यहाँ पर दूसरा वायरिंग का काम, लाइट पोल्स का काम यहाँ पर बाद में होगा। यहाँ पर भी ये लाइनें वगैरह डॉल्फिन पुलिस हेडक्वार्टर के सामने लगाई गई है। ये देखें, यहाँ पर भी ये फिलिंग होने वाली है, लाइट पोल्स लगनी है। अब यहाँ पर इसके सेंटर में बिल्कुल अभी फिलिंग भी होगी, सीमेंट वगैरह जो बजरी वगैरह डालेंगे, उसके बाद टफ टाइल्स का काम यहाँ पर होगा। तो ये नाज़रीन मुकम्मल अपडेट्स मैंने आपके साथ शेयर कर दी। मेजर मोहम्मद इसाक शहीद फ्लाईओवर से लेकर आगे राबिया बसरी कॉलेज और फिर राबिया बसरी कॉलेज से आगे डॉल्फिन पुलिस हेडक्वार्टर तक तमाम अपडेट्स आपके साथ शेयर कर दी है। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।